जय श्री राम। मित्रों, ग्राम्य आयुर्वेद भवन में आप सभी का स्वागत है। आज आपको आयुर्वेद की बहुत ही सुंदर औषधि पंचगव्य महाघृत नस्य के विषय में बताने वाले हैं। ये आपका जो है पंचगव्य महाघृत नस्य है। तो ये जो है, पहले तो ये जानिए कि ये किस ग्रंथ से इसका फार्मूला लिया गया है। तो ये आपका सहस्त्र योगम नाम का ग्रंथ है जो दक्षिण भारत का है। आपका बहुत ही जो है इसमें सुंदर सुंदर फार्मूलेशन लिए गए हैं और चौखंबा प्रकाशन से इसको प्रकाशित किया गया है। तो इसके जो है 69 पेज में इसका फार्मूला दिया गया है, जिसको पंचगव्य महाघृत नस्य के रूप में लिखा गया है। तो सिद्धम वचएला त्रिफला विडंग यष्टमाध्व सौंडी कटुकरोहिणीभिः द्राक्षा हरिद्रा द्वय भद्रमुस्ता सपाठ मंजिष्ठः वृष्णाग्निकल्कय सर्प दधि क्षीर पुरीश मूत्रैर्गवाम समस्तैरिति पंचगव्यम रक्षोघ्न आयुष्यम अतीव वन्ध्यम मेधा स्मृतिश्री प्रतिभां करम च नष्ट स्वराणां विगत प्रजानां स्त्रियाणां च पथ्यम विगत आर्तवा। तो इसमें कहा गया है कि आपका वच है, इलायची है, त्रिफला है, विडंग है, यष्टि मधु यानी मुलेठी है, सौंडी यानी पिपली है, कुटकी है, द्राक्षा है और आपका दोनों तरह की यानी पीली हल्दी और आमा हल्दी, नॉर्मल जो खाने वाली हल्दी होती है और आमा हल्दी। इसके साथ मुस्तक है, पाठा है, आपका मंजिष्ठा है, वासा और चित्रक है। इन सारी जड़ी बूटियों को कूट करके और इसका कल्क बनाया जाता है। कल्क बनाने के बाद उस कल्क को पंचगव्य में सिद्ध किया जाता है। पंचगव्य यानी गोमय, गोमूत्र, गोदुग्ध, गोदधि और गोघृत। इसको जो है बराबर बराबर जो भी फार्मूला है उसमें ले करके और फिर उसको कढ़ाई में डाला जाता है, कल्क को और पंचगव्य को, और उसको कढ़ाई में डाल के सिद्ध किया जाता है। और अंत में जो बचता है उसे कहते हैं पंचगव्य महाघृत। क्योंकि केवल पंचगव्य को बना लेने से वो उतना क्वालिटी नहीं रहती है। इन सारी जो जड़ी बूटियों का जो आयुर्वेद के ग्रंथ में लिखा हुआ वर्णन है उसको मिला करके जब तैयार किया जाता है उसका सही रिजल्ट और सही फार्मूलेशन के हिसाब से बनाने पर उत्तम क्वालिटी का तैयार होता है। अब अगर इसमें देखें कि किन किन रोगों में इसका लाभ है, तो लिखा हुआ है कि रक्षोघ्न, ये जो है आपको आयु वर्धक है और बुद्धि मतिम धन्यम मतलब बुद्धि को बढ़ाने वाला है, मेधावर्धक है, स्मृतिवर्धक है और श्री यानी कि कांतिवर्धक है, चेहरे की कांतिवर्धक है। नष्ट आर्तव जिन महिलाओं को पीरियड से संबंधित कोई समस्या होती है तो नष्ट आर्तव में भी बहुत अच्छा इसका रिजल्ट है। अपस्मार की शिकायत है, हिस्टीरिया है, जिन महिलाओं को बहुत ही जो है कामाग्नि बढ़ने से हिस्टीरिया हो जाता है उसमें अच्छा रिजल्ट है इसका। और मानसिक किसी भी प्रकार की समस्या है उसमें इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। यहाँ तक कि जिनको हाइपर माइग्रेन हो गया है, पागलपन यानी उन्माद की समस्या होती है, तो उन सभी रोगों में इसका अति उत्तम रिजल्ट देखा गया। क्योंकि जितनी भी औषधियाँ हैं सभी जो है मेधावर्धक और स्मृतिवर्धक और मस्तिष्क को शांत करने वाली औषधियाँ इसमें जब डाली जाती हैं कल्क बनाने के समय में। तो सही फार्मूलेशन में सही गुणवत्ता में जब औषधि तैयार की जाती है तो उसका सही रिजल्ट आता है और रोगी का चित्त प्रसन्न होता है। तो किसी भी प्रकार का जो फार्मूला है तो उसमें सही मात्रा में और सही औषधियों को डाल करके तैयार करें और उसका लाभ उठाएं। तो यदि आपको किसी भी प्रकार की समस्या है तो उसके लिए अगर आप पंचगव्य महाघृत मंगाना चाहते हैं तो ज़रूर संपर्क करें। नंबर है 80044194888। जय श्री राम।